Hi guys, I know I haven't come up with a vlog काफ़ी दिनों से because I am in Jamshedpur right now. फिर बीच में दिवाली थी and there were a lot of things and मुझे आके थोड़ा settle भी होना था. So I thought of picking up my phone today and I thought कि नहीं, I should record. So today is now it's 7:45 in the morning and I am going to Ghagra Falls and I'm very excited. So I just thought of updating you about the entire day, how it's going to be. So यहाँ से it's around 50-60 kilometers from Jamshedpur and it will take around 2-2.5 घंटे. तो अगर रुक के जाएंगे तो it will take maybe उससे ज़्यादा ही टाइम. तो let's see and keep watching this vlog till the end. And yes, that's it. And also yeah, happy Diwali to everyone. I did not put any vlog or any community post as well for Diwali, but yes, my wishes are always with you. So ठीक है, चलते हैं. फिर we reached our first destination which was सांदू बिल्लू द ढाबा और यहाँ पे हम रुके थे ब्रेकफास्ट के लिए. मस्त हमने खाया एग ऑमलेट और इडली जो ख़त्म हो चुका था एंड पिया 2 चाय. ओके, अगेन विद दैट बीइंग सेड दिस वाज देयर कलेक्शन ऑफ एंशिएंट नोट्स एंड ऑल and it was amazing experience. खाना was very good. तो उस जगह से destination was around 20 kilometers. तो यहाँ से खा के हम निकल पड़े अपने सफ़र पे. और देखते ही देखते हम पहुंच गए अपने फर्स्ट लोकेशन पे जो कि था पानीजिया एंड दिस वाज एन एंशिएंट प्लेस, रिजॉर्ट जो भी कह सकते हो आप, जहाँ पे आप रह सकते हो नेचर के बीच में. एंड दिस इज़ डायरेक्टली एसोसिएटेड टू कला मंदिर. And yes, you can stop, pause here and go through the description and entering into the great door of mystery. ये तो देखने में it was like that but it was really nice. और आप देखते ही रहो, I'll show you the entire property. सुंदर था. ओके, सो स्टार्टिंग विद दिस हट. तो बेसिकली बहुत सारे वहाँ पे हट्स हैं और हर एक हट हैज़ इट्स ओन सिग्निफिकेंस. मतलब हर एक जगह पे अलग अलग चीज़ें होती हैं. सो ये पहला हट था एंड इस हट में आई विल शो यू. जैसे मैंने खोला ना, आई कुड सी ऑल दीज डांस प्रॉप्स एंड एवरीथिंग. तो यहाँ पे they have their traditional tribal dance जो यहाँ पे होता है. तो झारखंड का ट्रेडिशनल डांस होता है. सो उसके सारे प्रॉप्स रखे हुए थे. देन दैट हट जो अभी दिखा था, सो दिस वन इज़ द प्लेस जहाँ पे आप सुबह उठ के यू कैन हैव योर टी. एंड यहाँ पे 2 लोग रहते हैं, द केयर टेकर्स, जो आगे आगे जा रही है. शी इज़ दुर्गा प्रदीप दीदी एंड शी टेक्स केयर ऑफ द एंटायर प्रॉपर्टी. एंड वो जो दूर में जहाँ पे वी आर गोइंग जिसके तरफ, सो अभी बेसिकली वहाँ पे 2 हट्स हैं विच इज़ रिजॉर्ट्स. वहाँ पे आप रह सकते हो आप. यू कैन स्पेंड योर एंटायर डे. दे विल कुक फॉर यू, दे विल गेट यू द फूड. सो या हाँ, जो ये अंदर जा रही है ना, तो ये वाला है द साल कॉटेज. तो यहाँ पे आप देख सकते हो इट्स वेरी क्लीन, बहुत हाइजीनिक है. ऐसा डोंट थिंक कि अच्छा नहीं है, बट अच्छा नहीं है, अच्छा था एक्चुअल में, अच्छा था. वो बैठने का एरिया है, यू कैन सी. यहाँ पे एसीज भी है इनफैक्ट. तो मैंने उनको बिठाया एंड देन आई वाज सेइंग कि मैं यूट्यूब के लिए वीडियो रिकॉर्ड कर रही हूँ. आप मुझे एक एक करके चीज़ें बताओ. बट एनीवेज
शी वाज शाय। हमने फिर नहीं किया रिकॉर्ड, जो भी है। फिर ये रहा वहाँ का मिरर एंड ये सिटिंग एरिया, कॉफ़ी एरिया था। फिर ये था उनका वॉशरूम, वेरी क्लीन, बहुत अच्छा सा जगह था, ऐसा नहीं है गंदा है एंड ऑल दैट यू कांट यूज़, इट वाज गुड। ये बैठने की जगह बहुत ही ज़्यादा ट्रेडिशनल, जैसे लोग रहते हैं ना झारखंड के लोग, वैसा था। ओके, सो नाउ दिस वाज द बेस्ट पार्ट। वहाँ से मैं इतने सारे नींबू लेके आई हूँ, आप देख पा रहे हो द ट्री वॉज फुल विथ नींबूज, सो आई गॉट लॉट ऑफ देम। Hi guys, so I'm finally here and this place is amazing. इतना सुंदर है, it's एकदम amidst the nature, the huts, the place, everything. मतलब बहुत सुंदर है, मतलब you just keep watching the video and you'll get to know more. मतलब बहुत सुंदर है। Even these people here are so sweet. They are the localites here. यहाँ पे you'll get a taste of the real Jharkhand, जो संथाली tribe है उनका। They have their own dance form, they have their own art form. You can come here, book your stay for a night and it's amazing. भैया मेरे लिए गुआवा तोड़ते हुए, they are so sweet people. I was like भैया छोड़ दो, he was like नहीं रुको, I'll get you. So he gave me गुआवा. Thank you. फिर वहाँ से हम निकले towards our main destination which was the Ghagra Falls. Yay! So we are in destination number 2, which is the main destination, जो कि है घाघरा waterfall. तो गाड़ी वहाँ पे पार्क कर दी है and यहाँ से we have to go 1 kilometers अंदर to the actual waterfall. ठीक है, तो I'll show you. ये पूरा जंगल वाला एरिया है एंड यहाँ पे गाड़ी वाड़ी नहीं जा सकते अंदर, सो वी हैव टू वॉक। तो चलते हैं। ओके, सो दिस वॉज अ कुआँ, और ये देख के लग नहीं रहा है बट ये बहुत डीप है, बहुत ज़्यादा। और यहाँ पे क्लियरली लिखा है दैट इट्स अ कॉशन, यू हैव टू बी वेरी सावधान बिफोर स्टेपिंग इनटू इट। इट्स वेरी डीप एंड इट हैज़ टेकन लाइव्स। Finally in Ghagra Waterfall and this place is very nice, very surreal, amazing. ये जमशेदपुर से अराउंड 60 किलोमीटर्स के डिस्टेंस पे है, बट इतना सुंदर है एंड आई थिंक वेरी फ्यू पीपल वुड एक्चुअली नो अबाउट इट इन जनरल and in specific. I will pin the location in the description. You can check out the description, and all the people staying in Jamshedpur, please visit this place. It's amazing.
So now I'm on my way back to the गाड़ी एंड ये जगह सही में बहुत ही ज़्यादा सुंदर है, बहुत ज़्यादा। अच्छा हाँ, बाय द वे आज आते वक्त यहाँ पे पता चला दैट अमित शाह इज़ कमिंग हियर एंड मैंने एक इससे पहले वीडियो क्लिप अटैच किया है। उस वीडियो क्लिप में आई हैड शोन यू द रनवे एंड इवेंचुअली वी गॉट टू नो दैट अमित शाह इज़ कमिंग देयर ओनली। पूरा रास्ता ब्लॉक था एंड देयर वाज नो वे वहाँ पे आने का, बट अंदर गांव के रास्ते से भी समहाउ मैनेज एंड केम इनसाइड। सो या दैट वाज एन अपडेट। अगर आप आ रहे हो यहाँ पे एंड द मेन रोड इज़ ब्लॉक्ड, यू कैन इवन टेक अ रूट अंदर से। तो दैट इज़ एंटायर अ रनवे फॉर एयरक्राफ्ट। वे गाइस वेट, मुझे एक छोटा सा अपडेट देना था। दिस ईयरिंग आई एम वेयरिंग राइट नाउ इज़ अ गिफ्ट ऑन धनतेरस। ये मैंने धनतेरस में लिया है फ्रॉम तनिष्क एंड इट्स रियली क्यूट। आई एम ऑब्सेस्ड विद दीज ईयरिंग्स। प्यारा सा है बहुत, मतलब मुझे इतना सुंदर लगता है ये, रियली नाइस। सो या जस्ट थॉट ऑफ शेयरिंग इट विथ यू ऑल। इसका एक उस दिन मैं तनिष्क गई धनतेरस के दिन, सो आई गॉट अ गिफ्ट हैम्पर ऑल्सो बिकॉज धनतेरस था। तो मैंने उसका भी एक वीडियो बनाया था अनबॉक्सिंग टू, नेवर गॉट द टाइम टू एडिट एंड पोस्ट इट, सो आई विल अगेन पुट दैट ऑन ब्लॉग। सो यस, कीप वॉचिंग। फिर लग गई थी बहुत ज़ोर की भूख, तो हम पहुंच गए थे गिरधारी टू हैव पनीर पकौड़े एंड मसाला डोसा। Hi guys, so that was all for this video and I hope you've liked this video, and please, if you did, please like and subscribe to the channel and follow me for more updates. Bye. Okay, yeah, by the way, tomorrow I'm going to give a house tour video, so yes, you go and watch that as well. Bye, peace out.